ये है जी वो गाड़ी है जिन पे बैठ के हम आगे तक गए हैं। इनके ऊपर कोई छत नहीं है, साइड पे कोई छत नहीं है। बस ये आप इसको पकड़ के खड़े हो सकते हैं, 1 2 3 4 8 सीट के साथ खड़े हों, जंपिंग करें, ये साइड पे खड़े हो जाए। इसी तरह ये लिखा है लैंडजेट ऑफ टूरिस्ट। तो ये चीज़ें यहाँ पे, ये चारों तरफ आपको चीड़ के दरख्त और पहाड़ नज़र आएंगे। इसी तरह ये गाड़ी आप देख लें, ये नाइट सफारी है। ये देखें, और ये तुर्की के झंडे लगे हुए हैं। ये देखें इनकी नंबर प्लेट। तो ये भी बिल्कुल उसी तरह है कि कोई इसकी साइडों पे छत नहीं है, इस पर बिल्कुल ऐसे ओपन है हर तरफ से, आप खड़े होकर एंजॉय करें। सिर्फ फ़र्क इतना है कि ये इन्होंने प्लास्टिक फोल्ड करके रखा हुआ है, जो आपको छत के ऊपर प्लास्टिक नज़र आ रहा है। ये इस पे ये सामने भी नज़र आ रहा है। तो अगर बारिश हो जाए तो ये इसको ऊपर डाल देते हैं, तरपाल ही समझ ले इसको। तो ये फोर्ड की गाड़ी है, ये देखें नकम्मी है फोर्ड की गाड़ियाँ जिन्हें कोई नहीं पूछता है, वो यहाँ पे चलती है। ये देखें, तो इन गाड़ियों में हम ये सब पहाड़ देख के देखें कितने ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। और जो रास्ते में जो वीडियो मैंने बनाई है, अगर वो तो बन गई, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गाड़ियों में जंप आ रहे थे। और क्योंकि ये एडवेंचर सफारी है तो ये ड्राइवर भी इन तंग रास्तों पे कभी गाड़ी बिल्कुल स्लो कर देते हैं, कभी जब जंप आता है तो फिर 90 माइल से उसको जंप कराते हैं। गाड़ी उछलती कूदती जाती है ख़तरनाक मोड़ों पे। तो ये सब देख लें। फिर वो जो सामने पहाड़ आपको नज़र आ रहे हैं, वो सामने जहाँ पे गाड़ी खड़ी है, ये क्लोज़ करें थोड़ा सा कुछ नज़र आएगा। हाँ, ये जो गाड़ी खड़ी है, ये रास्ता उन पहाड़ों की तरफ जाता है। अभी इसको ये पहाड़ आपको अब नज़र आ रहे हैं जो सामने। इन पहाड़ों के अंदर हम घूमे हैं, जहाँ तक भी गए हैं। और घूमते घूमते ये नज़ारे हमने किए हैं सारे। और एंड पे ये सारा वाटरफॉल है, और एंड पे वो बहुत बड़ा वाटरफॉल है। और ये जो है ना, यहाँ पे ये शॉप है, ये जितनी कुर्सियाँ लगी हुई हैं ना, ये सब लोग यहाँ के एंजॉय करते हैं। और ये जो पानी आपको नज़र आ रहा है ना, माशाल्लाह, ये देखो कितनी कलरफुल जो है डक है, बतखें हैं, पता नहीं क्या है। हाँ, ये कलरफुल है। अच्छा, ये जो पानी आपको नज़र आ रहा है ना, ये देखें वहाँ से आता हुआ यहाँ के थोड़ा सा जमा हो जाता है। तो ये रास्ते में जितनी वीडियो बनाई है ना हमने पानी की, ज़्यादा तो नहीं बनाई, यही है इसी वाटरफॉल की बनाई है। ये सब वाटरफॉल है। ये देखें पानी कैसा ऊपर पहाड़ों से आके, यहाँ इन्होंने जहाँ पे ये कैंटीन बनाई है, यहाँ पे बेशुमार हज़ार सैकड़ों के हिसाब से कुर्सियाँ रखी हुई हैं। यहाँ बैठ के चाय पिए, एंजॉय करें। ये और ये पानी जहाँ पे जमा होता है। और ये सब पार्किंग एरिया, जहाँ पे ऊपर भी पार्किंग एरिया है, ये भी है। और सबसे अच्छा ये वाशरूम बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, लेडीज़ के अलग है, जेंट्स के अलग है। और इसके साथ मस्जिद भी है, जो बहुत कम तुर्की में आपको मस्जिद मिलेगी। यहाँ पे लेडीज़ के लिए अलग मस्जिद का हिस्सा है और मर्दों के लिए अलग है। तुर्की में जो चीज़ बहुत कम आपको मिलती है ना, इन इलाकों में, जिन इलाकों में हम आए हुए हैं, तो वहाँ मस्जिद जो है वो बहुत कम है। जिस होटल में हम ठहरे हैं उसकी बैक साइड पे एक मस्जिद है, वहाँ से अज़ान की आवाज़ें आती हैं। क्योंकि जिस तरफ हमारा कमरा है उसके बैक पे बालकोनीज़ है, तो हम वो डोर ओपन करते हैं तो अज़ान के बालकोनी में बैठते, तो वहाँ से आवाज़ें आती हैं अज़ान की। तो ये देखें, ये है जी कुदरत के नज़ारे। ये दूर दूर तक ये पानी आपको चलता हुआ नज़र आता है। जिस सारे रास्ते से हमारी गाड़ी आई है ना, ये पानी साथ साथ चलता है। लेकिन यहाँ आकर ये वो जगह हैं यहाँ पे ये आबशार की शक्ल इख्तियार करता है। और ये देखें कितने ख़तरनाक पत्थर है, थोड़ा सा केयरफुल होकर चलना पड़ता है यहाँ पे। ये छोटे छोटे
ये आबशार है, वो नीचे आबशार है, उसके आगे आबशार है। क्योंकि ये पहाड़ है तो थोड़ी देर के बाद जब पत्थर ख़त्म होते हैं पानी नीचे गिरता है, फिर ये लेवल पे होता है, फिर नीचे गिरता है, फिर वो आगे जाके लेवल पे गिरता जाता है। तो ऐसी बेशुमार आबशारें बनती जाती हैं। जैसे ये है, ये देख लें। तो ये ऊपर भी ऐसे ही आबशार बनी हुई है। ये कच्ची मिट्टी देख ले यहाँ, ये पानी है। तो इस पानी से पानी के ऊपर से मैं यहाँ से वीडियो बनाते हैं। ये काफ़ी गहरा पानी है जो आपको नज़र आ रहा है ना यहाँ पे। ये अभी यहीं से आप अंदाज़ा कर लें इसकी गहराई कितनी है। तो फिर वो सामने आबशार है, वो आबशार को देखें। और ये जो है ना, ये आपको लिखा हुआ नज़र आएगा अलानिया वैलिस डी सी। ये बस देख ले, ये जो मेन इलाका है ये अलानिया का इलाका है। अलानिया जिन इलाकों में हम घूम रहे हैं, ये दो इलाके हैं, एक है अंतालिया और एक है अलानिया। जो अंतालिया है वो तो समुंदर के बिल्कुल पास है, उसका एयरपोर्ट अलग है, अंतालिया एयरपोर्ट अलग है अंतालिया का। और अलानिया का एयरपोर्ट जो है ये अपना है। इन दोनों एयरपोर्ट के दरमियान कम अज़ कम मेरे हिसाब से 4 घंटे का फ़र्क है दोनों पर। तो जो अलानिया आते हैं वो अलानिया की तरफ जो एयरपोर्ट है वहाँ पे उतरते हैं। तो वहाँ से वो तकरीबन आध घंटा या 45 मिनट के सफ़र पे जो है बीच की तरफ, जो होटल तो वहीं से शुरू हो जाते हैं, लेकिन आपने ये देखना होता है कि कौन सा इलाका आपको सूट करता है यहाँ पे रहने के लिए। तो आप अच्छे होटल का इंतखाब करते हैं और इंतखाब इस हिसाब से करते हैं कि आप किसी तरफ भी जाएं तो फासला आपको तकरीबन बराबर पड़े, तो आप एंजॉय भी करें। तो अब हम तकरीबन अपने होटल से 2.5 घंटे का इस तरफ सफ़र किया है। पहले उस तरफ सफ़र करते थे। जब हम अंतालिया से आए थे तो हमने 3 घंटे का सफ़र करके अलानिया आए थे। तो ये जितने इलाके हैं ना, ये अपना कश्मीर समझ लो, नारायण कागान समझ लो, बस वही लुक आपको नज़र आएगी इन इलाकों में। तो क्योंकि हमने बाई रोड ये सब इलाके देखे हैं, और ऐसा नहीं कि गाड़ी भाग रही है, जगह जगह हम ब्रेक लगाते हैं। टूर गाइड है, वो जहाँ खूबसूरत जगह आती है, कोई शॉप आती है, कोई काफ़ी वगैरह आती है, वो हमें वहाँ पे ब्रेक लगाते हैं आध घंटे के लिए। वहाँ पे गाइड होता है, वो हमें एरिया के बारे में बताता है। तो ये सारी सूरत हाल है। तो ये बिल्कुल आपको वीरान जगह तो नज़र आएगी कि यहाँ पे दूर दूर तक आबादी नहीं है, लेकिन ये आप पिकनिक स्पॉट भी है, यहाँ पे शॉप भी है, काफ़ी वगैरह भी है, वॉशरूम फैसिलिटीज़ भी हैं। ये मेरा ख़्याल है लिखा हुआ है कि प्लीज़ आप यहाँ पे मछली नहीं पकड़ सकते। ये हाँ, ये साइन लगाया क्योंकि पानी बहुत गहरा है और यहाँ से दूर रहने के लिए कहा है। और ये सीढ़ियाँ जो है ना, ये काफ़ी गहराई में पानी में उतर रही हैं। ये अगर आप देखें तो ये पानी में आपको नज़र नहीं आएंगी, वो नीचे जो उन तक गई हुई हैं, पता नहीं कितने नीचे तक ये सीढ़ियाँ गई हुई हैं। तो ये भी एक नज़ारा अपना है इस सीढ़ियों का। तो इस वाटरफॉल के ऊपर जो है वो बना हुआ एरिया चाय शाय पीने के लिए। तो आप ये दरख्तों की लुक देखें कैसी है, ख़ज़ां के मौसम में ये येलो कलर और ऊपर वो ग्रीन कलर। तो ये जो चीज़ें ना देखने के लिए, ये देखो येलो, ऊपर ग्रीन, छोटे छोटे दरख्त, फिर बड़े दरख्त, और ये बिल्कुल ऐसे चीड़ के दरख्त जैसे होती है। और ये देखो इस तरह बड़े येलो, पीछे वो ग्रे कलर के पहाड़, ये वाइट और ये ब्लू पानी, ग्रीन कलर का लुक लाइक ग्रीन है, ये ब्लू नहीं है, वाइट है। और उसके ऊपर ये देखें ग्रीन और येलो, ऑरेंज, मुख्तलिफ कलर के ये चीज़। और ये जो ऊपर की तरफ वो कैंटीन बनी है, शॉप बनी हुई है। तो अब हम वहाँ जा रहे हैं, सारा हमारा ग्रुप वहाँ पे बैठा हुआ है। मैं एक तरफ हो जाता हूँ वीडियो बनाने के लिए क्योंकि सब लेडीज़ हैं ग्रुप में। तो आप ये एंजॉय करें।
और देखें तो यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं।